हेलो भाई बंधु अकल देखो আমরা दूसरा साइड में काम करी यार शटरिंग बोर्ड कोर्सी এখন आज डालाई देगा ये साइड में कर दिया अभी इसका तो हो गया। अभी इस साइड में आज डालाई करेगा। हम कितना करेगा बोर्ड नहीं है एक साथ करने के लिए, बोर्ड कमती है इसलिए 3 लाइन है। ये साइड का हो गया, अभी वो साइड का करेगा। कैसा हुआ बताइए तो।